दोस्तों कुछ महीनों पहले जब मैंने पैशन प्रो 110 सीसी की वीडियो बनाई थी तब मैंने आप लोगों को इसको स्टार्ट करके दिखाया था कि इस बाइक में कोई आवाज़ नहीं है, क्योंकि जब आप इस बाइक के इंजन के मॉडल को देखेंगे तो बहुत से लोगों ने कहा कि ये आई स्मार्ट 110 सीसी का इंजन है। तब मैंने आपको बाइक स्टार्ट करके भी दिखाया था और आपको ये बताया था कि इंजन चेंज हो चुका है, मतलब इंजन के अंदर बहुत सारे बदलाव किए हैं जिससे इस बाइक में कोई आवाज़ नहीं है। लेकिन बहुत से लोगों ने कहा कि नहीं चलेगी तो आवाज़ आ जाएगी, ये हो जाएगा, बहुत सारी चीज़ें लोगों ने कहा। तो मैंने सोचा इस बाइक को मैं चल जाने देता हूँ और उसके बाद आपको दिखाता हूँ कि इस बाइक के अंदर क्या क्या प्रॉब्लम आ रही हैं। और दोस्तों मैं आपको बता दूं कि ये बाइक BS4 बाइक है, BS6 ये नहीं है। और आई स्मार्ट 110 सीसी BS6 में आ चुकी है और ये बाइक भी BS6 में होकर जब आएगी तो इसके अंदर हो सकता है इंजन में कुछ बदलाव कंपनी करके दे देगी, तो ये नए डिजाइन में आ सकती है। लेकिन अगर आप BS4 खरीदने वाले हैं या फिर आप इस बाइक को सेकंड हैंड खरीदने वाले हैं तो मेरी इस वीडियो से आपको बहुत सारी जानकारियां मिल जाएंगी दोस्तों, इसलिए आप इस वीडियो को पूरा देखें। अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो आप इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, हमारे चैनल को बाइक पॉइंट बाय मिंटू एंड राहुल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबाएं। और दोस्तों छोटी सी आपसे रिक्वेस्ट है कि आप हमारे नए चैनल ब्लॉगिंग वाले जो मिंटू नाम से है, आप उस पर जाके वीडियो देख के लाइक करें, शेयर करें, हमारे नए चैनल को अपना सपोर्ट और प्यार जरूर दें दोस्तों, क्योंकि बिना आपके सपोर्ट के मैं आगे नहीं बढ़ सकता हूं, इसलिए आप हमारे नए चैनल को सपोर्ट जरूर करें। तो आप देख सकते हैं ये है पैशन प्रो 110 सीसी और सबसे पहले मैं आपको दिखा देता हूँ कि ये बाइक कितना चली हुई है। दोस्तों यहाँ पर आप इसके मीटर में देखेंगे तो जैसे कि मीटर डिजिटल और एनालॉग मीटर है, यहाँ पर ये बाइक 25,973 किलोमीटर चली है, 46,461.3 इसका ट्रिप मीटर है। और मैं इसके मीटर को आपको घुमा के दिखा देता हूँ। इसका पहिया यहाँ पर आप देख सकते हैं, इसका मीटर चल रहा है। तो इसका मीटर चल रहा है, ऐसा नहीं कि इसका मीटर बंद है। और अरविंद भाई की बाइक है और काफ़ी दूर दूर तक वो इस बाइक से जा चुके हैं। तो इसके अंदर क्या क्या ख़राब हुए हैं, क्या क्या पार्ट ख़राब हुए हैं, मैं आपको सारी चीज़ें दिखाता हूँ। फिलहाल मैं आपको दिखा दूँ कि इसके टायर यही है, कंपनी वाला टायर है, इसमें कहीं कोई चेंज नहीं किया गया है। मैं आपको इसका मॉडल दिखा देता हूँ दोस्तों, इसमें देख लेता हूँ मैं किधर लिखा हुआ है, जिससे आपको पता चले कि हाँ भाई ऐसा तो नहीं है कि मैं झूठ बोल रहा हूँ या क्या है। मैं इधर देख लेता हूँ। फिलहाल यहाँ पर आप देखेंगे तो ये 2018 मॉडल इसमें टायर लगा हुआ है आगे का, और टायर ये अभी सही चल रहा है। और आगे अभी ये 25,000 चली हुई है बाइक, अभी ये कुछ दिन और चल जाएगा ये टायर। और मैं आपको पीछे दिखा दूँ इसके टायर को, तो यहाँ पर आप देखेंगे तो ये 2018 मॉडल टायर है और ये टायर भी अभी चेंज नहीं हुआ, लेकिन ये पिछला टायर थोड़ा जल्दी घिसता है, इसलिए इसको कुछ दिन बाद चेंज करवाना पड़ जाएगा। और आप देख सकते हैं ये टायर कितना चला हुआ है, इसकी ग्रिप को आप देख सकते हैं। तो ये टायर भी अभी चेंज नहीं हुआ है 25,000 किलोमीटर पर। और अब मैं आपको दिखा देता हूँ कि इसके अंदर और क्या प्रॉब्लम आई हैं। यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो जैसे कि ये स्क्रैच आए हुए हैं, क्योंकि ये बाइक गिरी हुई थी और कहीं अगर आप किसी में थोड़ा इधर उधर भिड़ जाएगी तो ये स्क्रैच तो आते रहते हैं। बाकी सारी चीज़ें सही हैं। यहाँ पर भी स्क्रैच है। यहाँ पर जैसे कि आप देख रहे हैं ये जब होता है जब आपकी बाइक में कोई इधर से टक्कर मार देता है और उसके बाद इस बाइक में यहाँ पर ये इसके घुस जाती है टंकी, यहाँ पर ये जो होते हैं ये सारी चीज़ें टेढ़ी हो जाती हैं। तो ये और ये तो अपने ऊपर है कि आप किस प्रकार से बाइक चला रहे हैं। बाकी मैं आपको बता दूं कि हमारे यहाँ ही चेंज हुई है, इसकी चेन स्पॉकेट नई लग चुकी है। क्योंकि अगर आप इसमें इन चेन स्पॉकेट को देखेंगे तो इसमें आपको मोटी वाली चेन दिख रही होगी, पहले इसमें दूसरी आती थी, लेकिन हमने चेंज किया है, इसमें हमने दूसरी डाल दी है और काफ़ी अच्छी चल रही है। अब बाइक और भी ज़्यादा अच्छी चल रही है। तो इसमें चेन स्पॉकेट चेंज हुई है, टायर इसके चेंज नहीं हुए हैं। बाकी थोड़े बहुत स्क्रैच आते रहते हैं, क्योंकि आप गिराएंगे तो स्क्रैच आएगी। बाकी अगर आप इसके यहाँ पर देखेंगे दोस्तों तो ये इसमें आपको कलर चेंज होता दिख रहा होगा कुछ दिनों बाद। हो सकता है, मैंने आपको टेलीस्कोपिक सस्पेंशन, एंटी फ्रिक्शन बुश वाला सस्पेंशन, इन सारी चीज़ों के बारे में बताया हुआ है, तो हो सकता है आगे चल के इसकी सकौर रॉड कट सकती है। अभी तो नहीं कटी है फिलहाल। और यहाँ पर आप देखेंगे तो इसका कोई भी कलर चेंज नहीं हो रहा है, ये सही चल रही है। और बाकी तो मैंने आपको दिखा दिया। अब मेन चीज़ जो इंजन की विश्वसनीयता वाली बात है जो मैंने आपको बताई थी, तो मैं आपको दिखा दूँ कि इसके इंजन में कोई प्रॉब्लम है या नहीं है। तो सबसे पहले मैं इसको स्टार्ट कर लेता हूँ। बाइक यहाँ पर ऑन है और यहाँ पर आप देखेंगे मैंने बाइक को स्टार्ट छोड़ दिया है और इसमें कोई भी आवाज़ नहीं है, कोई भी टाइमिंग चेन की आवाज़ नहीं है। और मैं आपको उधर से दिखा देता हूँ इसमें धुआं दे रही है कि नहीं, ये सारी चीज़ें आप कंफर्म ज़रूर कर लें। बाइक धुआं भी नहीं दे रही है। और मैं इधर से एक बार स्टार्ट करके आपको दिखाऊंगा। मैं पहले बंद कर लूं और बाइक मैंने बंद कर ली है। और अब मैं इसको एक बार फिर से स्टार्ट करके दिखाता हूं। तो
दोस्तों आप देख रहे हैं कि इसके इंजन में कोई भी आवाज़ नहीं है, इंजन बिल्कुल सही चल रहा है। तो जो मैंने जब वीडियो बनाई थी, जब मैंने आपसे कहा था कि इसके इंजन में कोई आवाज़ नहीं है, तो बहुत से लोगों ने कहा था, तो इसलिए मैंने सोचा कि आप लोगों को प्रूफ दिखा देता हूं, जिससे जब भी मैं वीडियो बनाऊं आप लोगों को हमारे ऊपर, हमारे चैनल के ऊपर भरोसा बना रहे, आपको ये पता चले कि हाँ हम सही बताते हैं, काफ़ी हद तक सही बताते हैं। अब ऐसा नहीं कहता हूं कि मैं बहुत कुछ, मैं सब कुछ जानता हूं, मैं ऐसा कहता हूं कि हाँ भाई मैं थोड़ा बहुत कुछ जानता हूं, लेकिन सब कुछ नहीं जानता हूं। इसलिए मैं चाहता था कि मेरा और आपका भरोसा बना रहे, इसलिए मैंने सोचा कि आपको ये सारी चीज़ें दिखा देता हूँ। तो फिलहाल इसमें इंजन में भी कोई आवाज़ नहीं। रही बात इसकी माइलेज की, तो 60 की माइलेज उनको मिल जाती है। कभी कभी ख़राब हुई तो 55 से 60 की मिल जाती है, बाकी 60 तक की उनको माइलेज मिल जाती है। हाईवे पे चलाते हैं, सिटी राइड करते हैं, ख़राब रास्तों पे भी चलाते हैं, तो ऐसे हर प्रकार से बाइक चलाई जा रही है ये। तो इसमें जो भी थी मैंने आपको बता दिया, टायर चेंज नहीं हुए हैं और इसके चेन स्पॉकेट चेंज हो चुकी है, इंजन ऑयल चेंज होता रहता है, इंजन में कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब आप चाहें तो चाहे इसको BS4 में खरीदें या फिर आ जाने दें, हो सकता है इसमें मॉडल भी चेंज हो के आ सकता है और इसमें नया इंजन में भी कुछ बदलाव होके आ सकता है, या अगर आप BS4 में खरीद सकते हैं या सेकंड हैंड खरीद सकते हैं। तो मैंने आपको सारी चीज़ें दिखा दी कि इस बाइक में फ़िलहाल कोई प्रॉब्लम नहीं है दोस्तों। तो अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो, अगर आपको कुछ भी पूछना है इस बाइक के बारे में, तो आप लोग कमेंट करके बताएं कि आप लोगों को क्या जानकारी इस बाइक के बारे में और चाहिए। मैं आप लोगों को वीडियो बनाऊँगा और उसमें आपको सारी चीज़ें बताऊँगा दोस्तों। और इसके पिछले शॉकर वही चल रहे हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो लगभग इस बाइक में मेरे हिसाब से कोई प्रॉब्लम नहीं है। और अगर आप किसी भी कंपनी की बाइक है सही सलामत चलाते हैं, टाइम टू टाइम सर्विस करवाते हैं, तो कोई बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं आती है, अगर मैन्युफैक्चरिंग फॉल्ट ना हो तो अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो आप इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को हमारे सब्सक्राइब करके बेल आइकन को आप जरूर दबाएं। और आपकी इच्छा है तो आप मैं इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दिया हुआ है। तो हमारी इस वीडियो को देखने के लिए आपका दिल से धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे, धन्यवाद।